दोस्तों अगर आपकी खांसी होती है तो ऐसे ही आवाज़ आती है। हाँ दोस्तों, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, राधे राधे। मैं दीक्षांत के माँ पापा चैनल से आप सबका स्वागत करती हूँ दीक्षांत के माँ पापा चैनल में। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ खांसी के ज़बरदस्त उपाय। देखना ना भूले दोस्तों, ये पूरी वीडियो स्किप मत करिएगा। ये देखिए, मैं आप लोग को आज बता रही हूँ कैसे आप खांसी को घरेलू उपाय से ठीक कर सकते हैं, जो मैं हमेशा बनाया करती हूँ। आप इसे 6 महीने तक बनाकर रख सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। आप इसे बड़े बच्चे कोई भी ले सकते हैं। अब मैं दिखाती हूँ सामग्री। अगर आप हैं खांसी से परेशान तो अपनाएं ये नुस्खे। ये देखिए मैंने क्या लिया है। आप सोच रहे होंगे डाबर हनी है, लेकिन दोस्तों इसके अंदर बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। आप देख सकते हैं, इसमें आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। मैं आगे वीडियो में बताती हूँ कि इसमें क्या क्या मैंने मिलाया है। ये एक छोटा च्यवनप्राश बोल सकते हो आप इसको। मैंने ये छोटा च्यवनप्राश खुद घर में बनाया है। और ये जब भी हमारे घर में खांसी होती है किसी को, तो वो इसे यूज़ करते हैं। 2 से 3 बार यूज़ करने से ही खांसी में चेंजिंग हो जाती है, मतलब कम हो जाती है खांसी, और उन्हें दवा लेने की ज़रूरत नहीं होती है। वो इसे यूज़ करते हैं। इसमें मैंने बहुत कुछ मिलाया है, जो मैं आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। तो आप बने रहें हमारी वीडियो में। मैं आपको बताती हूँ कि कैसे मैंने इसको बताया। आज मैं आप लोग को बताने जा रही हूँ खांसी की ज़बरदस्त दवा। हाँ दोस्तों, वीडियो स्किप मत करना। ये है, आप देख सकते हैं, पीपर इसे कहते हैं। खांसी हो आप ठीक कर सकते, ये है पीपर। हाँ दोस्तों, पीपर 8-10 पीपर आप ले लो। ये सौंठ है, आप देख सकते हैं, सौंठ सूखी हुई अदरक की बनी हुई रहती है। ये मैंने चुटकी भर हल्दी ली है। ये सेंधा नमक है, मैंने सेंधा नमक लिया है। और ये है लौंग, और ये है काली मिर्च। 10 से 15 दाने काली मिर्च की लेनी है। और ये रहे आपके हनी, यानी डाबर की मैंने हनी ली है। ये देख सकते हैं, मैं इसमें भर के ही बनाने वाली हूँ। और ये दालचीनी है दोस्तों। ये सब बहुत कारगर होते हैं। ये सब आप मिक्स करके और बहुत अच्छी बना सकते हैं दवा। कहते हैं घरेलू उपाय, देसी उपाय बोल सकते हैं आप इसको। ये देखिए मैं बनाने वाली हूँ, आप सबको बता रही हूँ। मैं धीमी आंच में इसको मैं गर्म कर रही हूँ। मैं इसे गर्म कर रही हूँ थोड़ी सी, ताकि ये अच्छे से पिस जाए। मैं इसको पीसने वाली हूँ थोड़ी देर के लिए, बस कढ़ाई में गर्म करने, ताकि ये अच्छे से पिस जाए। और मैं इसे कर रही हूँ। थोड़ी गर्म हो जाने के बाद मैं इसे, देखिए मैंने जार में डाला है। अब मैं इसे चलाऊंगी और पूरे पाउडर की तरह मिक्स पीसूंगी। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे ग्राइंड कर लिया। ये बिल्कुल दरदरा हो गया है। अगर इसको आप बहुत पतला पीसते हो तो आपको ये खाने में मज़ा नहीं आएगा थोड़ा सा। और इस तरह दरदरा रहता है तो आप चूस कर अच्छे से इसे टेस्ट लेकर खा सकते हो, क्योंकि ये बहुत अच्छी खुशबू आती है इससे, और बहुत अच्छे लगते हैं जब ये हनी में मिक्स होते हैं। और मैं इसे हनी में मिक्स करने जा रही हूँ। ये देखिए हनी है, और मैं इसमें ही इसको डाल दूँगी। ये देखिए दोस्तों, मैं इसमें इसको डालने वाली हूँ और इसमें मिक्स कर देती हूँ। इसमें ये तुरंत खाने में नहीं, पर तुरंत आप इसे खा सकते हो, पर 1-2 दिन के बाद ये पूरे एक दूसरे में मिक्स हो जाते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं। अब ये मेरा कहिए तो 6 मंथ तक फाइनल बन चुका है। एक दवाई की तरह जब भी खांसी होती है मेरे हस्बैंड को, तो मैं इसे खिलाती हूँ। वो खुद से उंगली से निकाल के खा लेते हैं थोड़ा सा, और उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हुआ है। ये मैं तीसरी बार बना रही हूँ, तो मैं सोची कि वीडियो शेयर करती हूँ, लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगे, और मैं वीडियो शेयर कर रही हूँ ताकि आप सब भी बना सके और डॉक्टर से बचे थोड़ी। ये सब घरेलू उपाय बहुत काम के होते हैं, हमारे पूर्वजों से चले आ रहे हैं। पहले के लोग यही सब से अपनी ट्रीटमेंट करते थे, जो बहुत अच्छे होते थे। कोई साइड इफेक्ट नहीं होती थी इसकी। ये देखिए दोस्तों, पूरी डिब्बी भर चुकी है और मैं इसे मिक्स कर दी हूँ इसमें, और ये इसमें मिक्स हो जाने वाला है पूरे अच्छे से। धन्यवाद दोस्तों, अच्छा लगे तो आप सब भी बनाएं और ट्राई करें। थैंक यू सो मच। मैंने क्या लिया है, आप सोच रहे होंगे डाबर हनी है, लेकिन दोस्तों इसके अंदर बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। आप देख सकते हैं, इसमें आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। मैं आगे वीडियो में बताती हूँ इसमें क्या क्या मैंने मिलाया है। ये एक छोटा च्यवनप्राश बोल सकते हो आप इसको। मैंने ये छोटा च्यवनप्राश खुद घर में बनाया है। और ये जब भी हमारे घर में खांसी होती है किसी को, तो वो इसे यूज़ करते हैं। 2 से 3 बार यूज़ करने से ही खांसी में चेंजिंग हो जाती है, मतलब कम हो जाती है खांसी, और उन्हें दवा लेने की ज़रूरत नहीं होती है। वो इसे यूज़ करते हैं। इसमें मैंने बहुत, दोस्तों आप इस वीडियो से अपने घर में भी आप बना सकते हैं ये खांसी की दवा। और आपको अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को अपने परिवार में शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और थैंक यू सो मच पूरी वीडियो देखने के लिए। थैंक्स फॉर